अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप ढोक न्यूज़ देख रहे हैं। बारिश का मौसम है, बारिश में एंजॉय कर रहे हैं। लड़के भी हमारे साथ हैं। मानसून की बारिश है। कई साल बाद हम पंजाब में अपने गांव में बारिश में नहाने का एंजॉयमेंट कर रहे हैं। ऐसे ऐसे मौका कभी कभी मिलते हैं। बारिश बड़ी तेज़ हो रही है, नहाने का मज़ा, गर्मी का जोर टूट गया है। बड़ा हसीन नज़ारा है, दिलकश लहलहाते और सरसब्ज दरख्त भी हैं। गाँव का मौसम है, एंजॉय कर रहे हैं। आप भी बताएं